السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. سورة آل عمران کی آیت نمبر 84 آپ کے سامنے پیش کی گئی. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ایک بڑی اہم بات بیان کی، اور یہ ہے کہ جو کوئی آدمی دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کی اتباع کرتا ہے، کسی اور دین کی پیروی کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین اسے دو قسم کے نقصانات اللہ تعالیٰ دے گا. اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَا. لوگو سن لو، جو کوئی آدمی يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَا، دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کی پیروی کرتا ہے، کسی اور دین کو تلاشتا ہے، فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ، اللہ فرماتے ہیں ہم ہرگز اس کا وہ دین قبول نہیں کریں گے. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْقَاسِرِينَ، اور وہ شخص قیامت کے دن نقصان اٹھانے والوں میں سے شمار کیا جائے گا. یہ آیت کا صریح ترجمہ ہے جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا. تو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں یہ بات بیان کی کہ جو کوئی آدمی دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو تلاش کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کا نقصان ظاہر اس آدمی کو یہ ملے گا کہ اللہ تعالیٰ اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو اللہ قبول نہیں کرے گا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر حجت الوداع کے موقع پر اللہ رب العالمین جو آیت کریمہ نازل کی، اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی نازل کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پر جو آپ نے خطبہ دیا اونٹنی کے پیٹھ پر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری باتیں اس میں بیان کی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر صحابہ کو بہت ساری نصیحتیں کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی ایسی باتیں کی کہ صحابہ کرام نے سمجھا اب نبی کا آخری وقت ہے. اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے یہ آیت کریمہ نازل کی الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، کہ نبی ہم نے آج کے دن اس مبارک میدان میں آپ پر ہم نے آپ کے دین کو مکمل کر دیا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور میں نے آپ پر اپنی نعمت کو آپ پر مکمل کر دیا. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں نے آپ کے لیے، اے نبی میں نے، اللہ فرماتا ہے میں نے آپ کے لیے دین اسلام کو آپ کے لیے پسند کیا. معلوم یہ ہوا یہ دین اسلام اللہ کا پسندیدہ مذہب ہے، اللہ تعالیٰ اس مذہب کو پسند کرتا ہے، اللہ اس مذہب کو چاہتا ہے. اب کوئی آدمی اللہ کی چاہت والی چیز کو اگر کوئی چھوڑتا ہے، اللہ جس چیز کو چاہتا ہے ہمیں بھی اس کو چاہنے کا حکم ہے. اگر ہم اللہ کی چاہت کو اگر ہم نیچے رکھ کر کسی اور کی چاہت کو اوپر رکھیں گے تو انجام بہت برا ہوگا. تو پتہ یہ چلا کہ اللہ رب العالمین جس دین کو چاہتا ہے وہ دین دین اسلام ہے. اب کوئی آدمی اللہ کی اس چاہت کو رد کر کسی اور دین کو اختیار کرتا ہے، یا کسی اور دین کو اچھا سمجھتا ہے، یا کسی اور دین کی باتوں کو اپنے لیے پسند کرتا ہے، یا کسی اور دین کے طریقوں کو اپنے لیے پسند کرتا ہے، تو پھر ایسے آدمی کا نقصان واضح ہے. اب یہاں پر اس بات کو جان لیں اسلام کسے کہتے ہیں. قرآن میں آیت کریمہ کہے وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا. اب ہم اور آپ کون ہیں؟ پہلے مسلمان ہیں، اس کے بعد پھر مومن ہیں. تو اسلام ایک الگ چیز ہے، مومن ایک الگ چیز ہے، ایمان ایک الگ چیز ہے، ہم مسلمان ہیں. اب آپ سے کوئی پوچھے واٹ از مین آف مسلمان، مسلمان کسے کہتے ہیں؟ مسلمان کسے کہتے ہیں بتائیے، کوئی آپ سے پوچھا کہ مسلمان کا مطلب کیا ہے تو پھر آپ کو اس کا جواب دینا ہوگا کہ مسلمان کسے کہتے ہیں. اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا قول آپ کو پڑھنا پڑے گا. شیخ صالح عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں مسلمان کی تعریف یہ ہے الاسلام ان تعبد للہ بما شاع من ان ارسل اللہ رسول الى ان تقوم الساعہ،
इस्लाम कहते हैं कि आदमी जब मुसलमान हो जाए तो आदमी सिर्फ एक ही अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपना सब कुछ समझे, अल्लाह को अपना सब कुछ समझे। अल इनकियादु लिल्लाहि वहदा ज़ाहिरन व बातिना, ज़ाहिरी तौर पर भी और बातिनी तौर पर भी अल्लाह को एक समझे। नहीं, जबान पर कुछ है, दिल में कुछ और है, तो फिर नुकसान है। आप मुसलमान पक्के नहीं बने। पक्के मुसलमान की अलामत यह है कि आप एक अल्लाह का नारा बुलंद करें, कहां कहां, जाहिरी तौर पर भी और बातिनी तौर पर। ये तो एक तारीफ हो गई, यानी तारीफ का आधा हिस्सा हुआ, और एक आधा हिस्सा है बिमा शाउ अल दीन इस्लाम का मतलब यह है कि इसकी दूसरी तारीफ यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो शरीयत नाजिल की, उस शरीयत को आदमी कबूल करे। शरीयत, शरीयत इस्लामिया, इस्लामी तरीका, आप इसको इख्तियार करना चाहिए, तब जाकर आप मुसलमान बनेंगे। मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी का तरीका क्या है? आफुल लहिया व कत्तु शवारिब। नबी का तरीका यह है कि दाढ़ी को माफ करो और मूंछों को छिलो या साफ करो। मूंछ कम करना है और दाढ़ी आजाद करना है, ये नबी का तरीका है। अब कोई आदमी ये कहता है, देखो भाई मैं अल्लाह की बात मानता हूं, अल्लाह को एक समझता हूं, कहां कहां, जाहिरी तौर पर भी और बातिनी तौर पर, लेकिन मैं अल्लाह के नबी की जो शरीयत है उसको नहीं मानता, तो क्या मुसलमान है? आप बोलेंगे मुसलमान नहीं। क्यों? इसलिए कि उसने अल्लाह को एक तो समझा, अल्लाह को एक माना जाहिरी तौर पर भी और बातिनी तौर पर, लेकिन उसने दूसरी चीज का इनकार किया, वो क्या है? अल्लाह के नबी की शरीयत। तो इस्लाम का मतलब यह है कि आप एक अल्लाह रब्बुल आलमीन को जाहिरी तौर पर और बातिनी तौर पर माने, और साथ ही साथ अल्लाह के नबी की जो शरीयत है उसको भी आप कबूल करें, तब जाकर आप मुसलमान बनेंगे। ये है इस्लाम की तारीफ। तो अल्लाह फरमाते हैं वमन यबतगी गैर अल-इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन। अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जो कोई आदमी इस्लाम दीन को छोड़कर किसी और दीन को इख्तियार करेगा। अब एक हदीस में आपके सामने पेश कर रहा हूं जिसमें अल्लाह के नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान की कि अगर कोई आदमी इस दुनिया में 60 साल 50 साल रहता है, लेकिन रहने के बाद इस्लाम नहीं लाता है, बगैर इस्लाम के मर जाता है, तो फिर उसका अंजाम क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े मशहूर मारूफ सहाबी हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा मिन यहूदी वला नसरानी यस्मउ बी मिन हाज़िहि उम्मा थुम्मा ला युमिन बि इल्ला दखल अन्नार। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो कोई आदमी इस उम्मत मुहम्मदिया का, जो कोई आदमी चाहे यहूदी हो या नसरानी हो, उसने मेरे बारे में सुना, मेरे बारे में उसने मालूमात की, किसके बारे में? नबी के बारे में मालूमात की, लेकिन फिर भी थुम्मा ला युमिन बि, लेकिन वो आदमी मेरे ऊपर ईमान नहीं लाया, इल्ला दखल अन्नार, अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह ताला ऐसे इंसान को जहन्नम की आग में दाखिल करेगा। मालूम यह हुआ कि आज जिस दुनिया में हम आम जिंदगी बसर करते हैं, अगर हमारे माहौल में, हमारे मोहल्ले में कोई यहूदी है, कोई नसरानी है, जिसने इस्लाम को समझा, नबी को समझा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चीज लेकर आए उसको समझ लिया, उसको जान लिया, लेकिन फिर भी मरने से पहले वो इंसान ईमान नहीं लाया, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया उसकी मौत जहन्नम की मौत होगी, यानी वो आदमी जहन्नमी होकर मरेगा। तो पता ये चला कि अगर किसी आदमी को जिंदगी में ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्लाम की दौलत नवाजी, या फिर वो आदमी अल्लाह के बारे में जान लिया, नबी के बारे में जान लिया, इस्लाम के बारे में जान लिया, लेकिन वो आदमी अगर इस्लाम ना रखकर मरा, तो फिर उसका अंजाम यह होगा कि अल्लाह ताला ऐसे आदमी को जहन्नम की आग में दाखिल करेगा। अब यहां पर आप इस बात को भी जान लें, दुनिया में किसी भी चीज को आप खरीदने जाते हो, अगर आपका सिक्का जिससे आप खरीदते हो कोई चीज, या नोट पैसा आप देकर कोई चीज खरीदते हो, अगर आपकी नोट पट्टी फटी है या नोट आपकी नहीं चलती है, तो फिर दुकान वाला आपको चीज नहीं देगा।
या फिर आपका सिक्का खोटा है तो फिर आपको चीज नहीं मिलेगी। दुकान का मालिक कहेगा, देख भाई तेरी नोट फटी है, दूसरी नोट ला, तुझे ये चीज दूंगा। ठीक इसी तरीके से कयामत के दिन भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह ताला क्या करेगा, अगर आपका सिक्का खोटा है या फिर आपकी नोट खोटी है, तो जिस तरीके से एक दुनिया का दुकानदार आपको रद्द करता है, आपको वापस करता है, इसी तरीके से कयामत के दिन भी अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस इंसान के पास ईमान होगा, इस्लाम होगा, अल्लाह ताला उसके आमाल कबूल करेगा, और जिसके पास इस्लाम नहीं तो अल्लाह ताला उसका कोई अमल कबूल नहीं करेगा। इसकी रिवायत, इसकी दलील अल्लाह के नबी सब की हदीस है, फरमाते हैं अल्लाह के नबी ने फरमाया कल कयामत के अल्लाह ताला के पास नमाज आएगी, युक्तिल आमाल, अल्लाह के सामने आमाल पेश किए जाएंगे। सबसे पहले जो चीज पेश की जाएगी वो होगी इंसान की नमाज। नमाज अल्लाह के पास आएगी, कहेगी अल्लाह ताला मैं तेरे पास आ चुकी हूँ, अल्लाह कहेगा तू खैर है, तू भली चीज है, तू अच्छी चीज है और मैं तुझे कबूल करता हूँ। उसके बाद नमाज के बाद रोजा आएगा अल्लाह के पास, अल्लाह कहेगा तू खैर वाली चीज है, तू भली चीज है, मैं तुझे कबूल करता हूँ। उसके बाद एक के बाद आमाल आएंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको कबूल करेंगे, लेकिन आखिर में इस्लाम आएगा, आखिर में इस्लाम आएगा, अल्लाह ताला के सामने इस्लाम पेश किया जाएगा, अल्लाह बोलेगा इस्लाम को, इस्लाम तो बेहतर चीज है, तो अच्छी चीज है, तो अच्छी चीज है, मैं तुझे अच्छा समझता हूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेंगे आज कयामत के दिन मैं तेरे ऊपर फैसला करूंगा, यानी तेरे साथ जो आदमी इस दुनिया में जो आदमी तुझे मानेगा मैं उसको वो चीज उसकी चीज लूंगा, और जो इंसान दुनिया में तेरा इनकार किया होगा उसको मैं कोई चीज आज नहीं दूंगा। पता ये चला अल्लाह ताला के पास लेने और देने का सिस्टम ये है, क्योंकि कोई इंसान इस दुनिया में अगर मुसलमान होगा, ईमान वाला होगा, तो अल्लाह ताला उसकी वो चीज लेगा, यानी उसके आमाल अल्लाह कबूल करेगा। अगर किसी इंसान के पास इस्लाम नहीं होगा, ईमान नहीं होगा, तो बदले में अल्लाह से कोई चीज नहीं देगा, मतलब ना उसे जन्नत मिलेगी, ना उसे जन्नत की नेमतें मिलेंगी, ना रब की रजा उसको मिलेगी, ना रब की खुशी उसे मिलेगी। पता ये चला हमारे और आपके पास जो इस्लाम है वो बड़ा महंगा है, बड़ा कीमती मजहब है, बड़ी कीमती चीज है, अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। हम कहते हैं कि अल्लाह ने हमको क्या दिया, अरे तुझे और क्या चाहिए, अल्लाह ने तुझे अपना दीन दिया, इस्लाम दिया, जो अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है। और ये बात याद रखें, मरने से पहले ये बात आप सोच ले, ये बात जान ले, अगर आपके पास इस्लाम है तो फिर आपकी बख्शिश है, अगर इस्लाम नहीं तो याद रखो दुनिया भर की आप नेकियां कर लो, अल्लाह के पास आपकी एक भी नेकी का भी सवाब आपको सवाब नहीं मिलेगा। अगर इस्लाम अगर आपके पास है, आपने छोटी मोटी भी नेकी कर ली, जर्रा बराबर भी नेक अमल कर लिया, तो अल्लाह से उम्मीद रखो कि अल्लाह इस इस्लाम की वजह से अल्लाह आपकी गुनाहों को माफ करेगा। अगर इस्लाम नहीं, इस्लाम के बगैर हालत में आप मर जाओगे, तो याद रखो दुनिया भर की नेकियां कर लो, आपको एक भी नेकी का सवाब नहीं मिलेगा। इसीलिए इस्लाम बहुत कीमती चीज है, इसकी कद्र करो, इसकी अहमियत को जानो, और अपनी औलाद को मरने से पहले इस्लाम की वसीयत देकर मरो कि मेरे बच्चों मैं दुनिया से रुखसत हो रहा हूँ, लेकिन तुम लोग इस इस्लाम पे कायम रहना। जैसा कि हज़रत इब्राहिम सलाम ने अपनी औलाद को ये बात बयान की थी, कहा था कि मेरे बच्चों मैं जा रहा हूँ, मेरे बाद तुम किस दीन की इत्तबा करोगे, किस दीन की पैरवी करोगे। तो बच्चों ने कहा था कि अब्बा जान हम आपके बाद हमारे बाप दादा की हम इबादत करेंगे, इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक व इलाह वाहिदा, हम अल्लाह को एक मानेंगे। पता ही चला एक वालिद को, एक सरपरस्त को मरने से पहले अपनी औलाद के बारे में फिक्र मत होनी चाहिए, इस फिक्र के साथ कि मेरे बाद मेरे बच्चे इस्लाम पर कायम रहे। मरने से पहले अपने औलाद को ये वसीयत देकर मरो ताकि औलाद आपको कयामत के दिन भी राहत का जरिया बने। अगर आप इस्लाम नहीं देकर अगर मरेंगे तो याद रखो ये औलाद आपके लिए अल्लाह के पास नुकसान का जरिया बनेगी। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह बात बयान की कि वो मैं अपने गैर इस्लाम दीन फलन युकबला मिन,
وهو في الآخرة من القاسرين. یہ تھی سورہ آل عمران کی آیت کریمہ جس کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کی گئی. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین مجھ کو اور آپ کو جب تک دنیا میں قائم و دائم رکھے, اللہ دین اسلام پر قائم رکھے, اور جب قاتل محمد تو قاتل و بالخیر ہو. آمین. واقول قولی حاضر استغفر لی ولکم و السائر مسلم کل زمین و استغفر لہو والغفور رحیم.